आए थे खेत जोतने, खेत जोत के अब चलते हैं दूसरा खेत की ओर। चलिए। खेत में पार करेंगे। जो खेत को हम लोग को जुताई करते हुए पार करना पड़ेगा, क्योंकि जुताई किया हुआ खेत है। इसलिए हम लोग अपना हल को नीचे की ओर लगाते हैं, फिर गियर में लगाते हैं।